स्टूडेंट्स, मैं श्याम कुमार सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम द लॉस्ट चाइल्ड के शेष बचे हुए भाग का अध्ययन करेंगे। आइए अध्ययन करते हैं। He ran towards his parents gaily and walked abreast of them for a while, being, however, soon left behind, attached by the little insect and worms along the footpath that were teeming out from their hiding place to enjoy the sunshine. He ran towards his parents. वह अपने माता पिता की ओर दौड़ा। गैली प्रसन्नतापूर्वक अपने माता पिता की ओर दौड़ा। एंड वॉक एब्रिस्ट और सटकर चलने लगा। उनसे और उनसे सटकर चलने लगा। फॉर ए व्हाइल कुछ देर तक उनसे सटकर चलने लगा। बीइंग हाइबर सोन लेफ्ट बिहाइंड, लेकिन फिर भी वह पीछे हो गया। अटैच बाय द लिटिल इंसेक्ट, लेकिन वह फिर भी थोड़ा पीछे हो गया। अटैच बाय द लिटिल इंसेक्ट, छोटे कीड़े मकोड़े की ओर आकर्षित हो गया। एंड अलोंग द फुटपाथ पे छोटे कीड़े मकोड़ों की तरफ आकर्षित हो गया। दैट वेर टीमिंग आउट, जो बाहर निकल आए थे। फ्रॉम देयर हिडिंग प्लेस, अपने छिपने के स्थान से। टू एंजॉय द सनशाइन, और वह धूप में उनका आनंद लेने लगा। He ran towards his parents gaily and walked abreast of them for a while, being, however, soon left behind, attracted by the little insect and worms along the footpath that were teeming out from their hiding places to enjoy the sunshine. वह प्रसन्नतापूर्वक अपने माता पिता की ओर दौड़ा और कुछ देर तक उनसे सटकर चलने लगा। तो अभी पगडंडी के किनारे जो कि भारी संख्या में धूप का आनंद लेने के लिए जो छोटे मोटे कीड़े मकोड़े थे वो बाहर आए थे, उनसे आकर्षित होकर और शीघ्र ही पीछे छूट गया। कम चाइल्ड कम, हिज पेरेंट्स कॉल्ड फ्रॉम द शेड ऑफ ए ग्रोव वेयर दे हैड सीटेड देमसेल्व्स ऑन द एज ऑफ ए वेल। ही रैन टुवर्ड्स देम। कम चाइल्ड कम, आ बच्चे आ। हिज पेरेंट्स कॉल्ड फ्रॉम द शेड ऑफ ए ग्रोव, उसके माता पिता पुकारे। फ्रॉम द शेड ऑफ ए ग्रुप, एक पेड़ों की झुंड की छाया से। वेयर दे हैड सीटेड देमसेल्फ, जहाँ पे वे बैठे हुए थे। ऑन द एज ऑफ ए वेल, एक कुएं के कोने पर, एक कुएं की जगत पर। ही रैन टुवर्ड्स देम, उनकी ओर दौड़ा। कम चाइल्ड कम, आ बच्चे आ। हिज पेरेंट्स कॉल्ड फ्रॉम द शेड ऑफ ए ग्रोव, उसके माता पिता पेड़ों की छाया से पुकारे। वेयर दे हैड सीटेड देमसेल्फ, जहाँ पे वे बैठे हुए थे। ऑन द एज ऑफ ए वेल, एक कुएं की जगत पर। ही रैन टुवर्ड्स देम, उनकी ओर दौड़ा। ए शावर ऑफ यंग फ्लावर्स फेल अपॉन द चाइल्ड एज ही एंटर्ड द ग्रूव, एंड फॉरगेटिंग हिज पेरेंट्स he began to gather the raining petals in his hands. But lo, he heard the cooing of doves and ran towards his parents, shouting, "The dove, the dove!" The raining petals dropped from his forgotten hands. A shower of young flowers, छोटे फूलों की वर्षा। Fell upon the child, बच्चे के ऊपर हुई। As he entered the grove, जैसे वे झुंड की छाया में गए प्रवेश किया। एंड फॉरगेटिंग हिज पेरेंट्स, और अपने माता पिता को भूल गया। He began to gather the raining petals in his hand, और वह अपने हाथों में वह बरसते हुए पंखुड़ियों को इकट्ठा करना शुरू कर दिया। बट लो, लेकिन देखो। He heard the cooing of doves, उसने फाख्ताओं के कूकने की आवाज़ को सुना। एंड रैन टुवर्ड हिज पेरेंट्स, और अपने माता पिता की ओर दौड़ा। शाउटिंग, चिल्लाते हुए। द डव्स, द डव, फाख्ता फाख्ता। द रेनिंग पेटल्स, बरसती हुई पंखुड़ियाँ। ड्राफ्ट, गिरने लगीं। फ्रॉम हिज हैंड्स, उसके फ्रॉम हिज फॉरगॉटन हैंड्स, उसके विस्मृत हाथों से।
एक बार फिर से देखते हैं। A shower of young flowers fell upon the child as he entered the grove, and forgetting his parents, he began to gather the raining petals in hands. छोटे फूलों की वर्षा उस बच्चे पर हुई जबकि वह पेड़ों के झुंड में दाखिल हुआ, पेड़ों के झुंड में प्रवेश किया, और अपने माता पिता को भूलकर उसने बरसती पंखुड़ियों को अपने हाथों में इकट्ठा करना शुरू कर दिया। बट लो, लेकिन देखो, he heard the cooing of doves and ran toward his parents shouting, the dove. उसने फाख्ताओं का कूकना सुना और उसने अपने माता पिता की ओर चिल्लाते हुए दौड़ पड़ा। फाख्ता फाख्ता बरसती हुई पंखुड़ियां उसके विस्मित हाथों से गिर पड़ी। Come child, come, they called to the child who had now gone running in wild capers round the banyan tree, and gathering him up they took the narrow winding footpath which led to the fair through the mustard fields. कम चाइल्ड कम, आ बच्चे आ। दे कॉल्ड टू द चाइल्ड, वे बच्चे को पुकारे। हु हैड नाउ गॉन रनिंग इन द वाइल्ड कैपर्स राउंड द बनियान ट्री, जो अब बरगद के पेड़ों के चारों ओर गोल गोल उछल कूद करता दौड़ रहा था। एंड गैदरिंग हिम अप दे टुक द नैरो, और वे उसके साथ लेकर तंग लहरदार वाइंडिंग फुटपाथ विच ही लेड टू द फेयर थ्रू द मस्टर्ड फील्ड्स, जो तंग लहरदार पगडंडी को पकड़ा जो कि सरसों के खेत से मेले की ओर जाती थी। एज दे नियर द विलेज द चाइल्ड कुड सी मैनी अदर फुटपाथ फुल ऑफ थ्रॉन्ग्स कन्वर्जिंग इज the whirlpool of the fair, and felt at once repelled and fascinated by the confusion of the world he was entering. As they neared the village, जब वे गांव के पास पहुंचे, the child could see many other footpaths, बच्चा अनेक पगडंडियों को देख सकता था। फुल ऑफ थ्रॉन्ग्स, जो भारी थ्रॉन्ग्स मतलब भीड़, जो भारी भीड़ से भरी हुई थी। कन्वर्निंग द वर्लपूल, जो कि मेले की भंवर, वर्ल तो भंवर होता है, जो मेले की भंवर ऑफ द फेयर, जो मेले की भंवर की ओर जा रहा था। एंड फेल्ट एट वंस, और अचानक महसूस किया। and felt at once repelled and fascinated by the confusion of the world he was entering, और उसने तुरंत अपने संसार को के उस अस्त व्यस्तता की ओर आकर्षित अनुभूत किया जिसमें वह प्रविष्ट हो रहा था।